Hello kids, welcome back. This is your mentor Neetu. We are doing Mathematics Whirlwinds Class 7 by Brain Root. So today we are starting Chapter 12, Exponents. Very interesting chapter. Let us start getting ready. The intensity of an earthquake is measured by the amount of ground motion as measured on a seismometer. The Richter scale is used to compare the intensities of earthquakes. For each increase on the Richter scale, an earthquake's vibration or seismic waves are 10 times greater. तो जो भी earthquake आता है उसको measure कैसे किया जाता है? By this way. Okay, Richter scale पे हम measure करते हैं और the times greater than earthquake of magnitude. उसका जो मैग्नीट्यूड है हम वो 10 की पावर में लेके चलते हैं. सो हाउ कैन यू राइट द नंबर्स गिवन अलोंग साइड एज पावर्स ऑफ 10, लाइक हेयर 10, हेयर 100, हेयर 1000. सो हाउ वी कैन राइट दीज ऑल एज अ पावर ऑफ 10, तो ये हम स्टडी करेंगे एक्सपोनेंट चैप्टर में. ओके, सो लेट अस स्टार्ट. इंट्रोडक्शन. इन प्रीवियस क्लासेस you have studied about integers and properties of various operation like addition, subtraction, multiplication and division. In this chapter you shall learn how to define integral powers, yani indices or exponents of a rational number. In previous classes we have learned about integers, addition, subtraction, multiplication and division. अब हम देखेंगे कि अगर इंटीजर कोई पावर बनता है तो वो कैसे वर्क करना है, जिसको हम बोलेंगे पावर और एक्सपोनेंट और इंडाइसेस, मींस इंडेक्स भी बोल सकते हैं सिंगुलर फॉर्म में. नाउ पावर ऑफ इंटीजर्स, मैनी अ टाइम्स अ नंबर हैज़ टू बी रिपीटली मल्टीप्लाइड बाय इट्सेल्फ. सपोज लाइक 2 × 2, कोई नंबर है जो 4 times या 5 times आपस में मल्टीप्लाई हो रहा है. It can be expressed in the exponential form. Exponential notation is a short form of writing repeated multiplication of a number by itself. Exponential form से हम उस form को छोटी notation में लिख सकते हैं. Like 2 is coming 4 times, so 2 raised power 4. तो 2 is the base. And 4 is the power or index or exponent. So in exponential form, the number which is repeatedly multiplied is called the base. जो multiply हो रहा है, that is base. और जो number जितने time वो repeat हो रहा है, 1, 2, 3, 4 times repeat हो रहा है. So 4 is the power or index or exponent. Now in example 3 raised power 6, 3 is the base and 6 is the exponent or index or power. Similarly 5 raised power 7 mein 5 base hai aur 7 is the power. Okay, now be sure in exponential notation we cannot interchange base and exponent. Jo base hai wo base rahega, jo exponent hai wo exponent rahega. If the base is negative integer, then the product will be either negative or positive, depending upon whether the exponent is an odd number or an even number. अगर base negative है, तो answer plus में आएगा या minus में आएगा, ये depend करेगा power के ऊपर. अगर power even है, like 2, 4, 6 है, तो answer is positive, product is positive. If power is odd number 3, 5, 7 like this, so product is negative. तो आपको याद रखना है, if minus 1 की power कोई odd positive integer है, तो answer is negative. And if minus 1 की power कोई even number है, तो answer is positive. Okay, now come to examples. Write in power notation minus 1 upon 343. अब 1 को तो हम 1 × 1 ही लिख सकते हैं, देर इज नो अदर वे. बट 343 के हम फैक्टर्स बना लेंगे. 343 वी कैन राइट 7 × 7 × 7, जैसे आप एलसीएम में करते हैं, आप ऐसे करके देख लो. इट इज डिविजिबल बाय 7, सो 49, देन 7.
So it means 343 is 7 into 7 into 7. So that is 7 cube. हम इसको पावर नोटेशन एक्सपोनेंशियल नोटेशन में लिखना है. तो माइनस वन ऊपर है और सेवन नीचे है, तो वी कैन राइट माइनस वन बाय सेवन एज द बेस एंड थ्री इज द पावर. ओके, आई होप दिस इज़ क्लियर टू यू. नाउ एग्जांपल टू सिंप्लीफाई. अब इसको सॉल्व करना है. थ्री बाय टू होल क्यूब माइनस फोर बाय नाइन होल पावर टू एंड माइनस वन बाय फाइव होल पावर टू. आप क्या करेंगे, इनको ओपन कर दो. 3 बाय 2 की पावर 3 है. 3 बाय 2, 3 बाय 2, 3 बाय 2 3 टाइम्स. ऐसे माइनस 4 बाय 9 2 टाइम्स, माइनस 1 बाय 5 2 टाइम्स. ओके, अब आप देखो पहले साइन कौन सा आएगा, प्लस आएगा या माइनस आएगा. यहाँ पे जो माइनस है वो 2 टाइम्स है, यहाँ पे माइनस 2 टाइम्स है. इट मीन्स माइनस इज टोटल 4 टाइम्स. इट मीन्स आंसर इज पॉजिटिव. ओके, और अगर कोई नंबर कैंसिल कर सकते हैं लाइक वन न्यूमरेटर वन डिनोमिनेटर, लाइक यहाँ पे टू टू जा फोर, टू से फोर कैंसिल हो जाएगा. ओके, ओनली वन टू इज लेफ्ट ओवर हेयर, राइट. देन वॉट इज ओवर हेयर, नाइन इंटू नाइन, फिर हम कट कर देंगे थ्री से. सो आंसर इज 2/75. आई होप दिस इज क्लियर टू यू. आप कट कर देंगे 3 3s are 9, 3 3s are 9 से. ओके, एंड टू दिस टू इज कैंसल बाय दिस टू. ओके, सो देन मल्टीप्लाई इट एंड देन यू विल गेट द आंसर. सो आई होप दिस इज क्लियर टू यू. नाउ एग्जाम्पल 3, एक्सप्रेस द फॉलोइंग इन द एक्सपोनेंशियल फॉर्म. अब हमें क्वेश्चन जो है उसको एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लाना है. लाइक ए पार्ट 7/11 इंटू 7/11 इंटू 7/11 इंटू 7/11. तो 7/11 रिपीट हो रहा है 4 टाइम. सो 7/11 रेस्ड पावर 4. बी पार्ट -27/125, 27 के फैक्टर्स बना लेंगे 3 × 3 × 3 एंड 125 इज 5 × 5 × 5. ये नेगेटिव है तो -3 ले लेंगे, राइट. सो -3/5 -3/5 -3/5 3 टाइम्स. इट मीन्स -3/5 होल पावर 3. नाउ फोर्थ एग्जाम्पल, इवेल्युएट 1/5 रेस पावर 3. तो 1/5 को 3 टाइम्स हम मल्टीप्लाई कर देंगे आपस में, दैट इज 1/125. नाउ -4/7 होल पावर 2, यानी -4/7 × -4/7. सो माइनस माइनस बिकम प्लस, 4 × 4 = 16, 7 × 7 = 49. सो आंसर इज 16/49. नाउ एग्जाम्पल 5, राइट द रेसिप्रोकल ऑफ ईच. पहले से सॉल्व कर लो फिर फाइंड द रेसिप्रोकल. लाइक 4² वी कैन डू 16, और यू कैन डू 1/4², दैट इज 1/4 is power 2, और इसको हम 1/16 भी लिख सकते हैं, और इसको एज इट इज वी कैन लीव इट. लाइक 3/11 रेज पावर 7 है. सो वॉट इज रेसिप्रोकल, 11/3 होल पावर 7. आई होप दिस इज क्लियर टू यू. नाउ एग्जाम्पल 6, इवेल्युएट ए पार्ट 7x³ (y)² if x² and y³. यानी x की जगह हमें लगाना है 2 और y की जगह हमें लगाना है 3. तो हम वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देंगे 7, यानी x इज 3 टाइम्स एंड y इज 2 टाइम्स. सो 7 × 2 × 2 × 2 देन 3 × 3, सबको मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर इज 504. सिमिलरली बी पार्ट 10x³ (y)(5), x को 3 पुट कर देंगे, 10 × 3 × 3 × 3, एंड ऐसे ही y को -2 पुट कर देंगे 5 टाइम्स. अब नेगेटिव नंबर जो है वो 5 टाइम्स है, तो आंसर इज नेगेटिव, और इन सब टर्म्स को मल्टीप्लाई कर देंगे. सो आंसर इज -8640. नाउ क्वेश्चन नंबर 1, एक्सप्रेस इन पावर नोटेशन. जैसे 81 है और 625 है. ओके,
तो हम क्या करेंगे, 81 हाउ वी कैन राइट, 3 इंटू 3 इंटू 3 इंटू 3 फोर टाइम्स, और 625 को कैसे लिखेंगे आप, 5 इंटू 5 इंटू 5 इंटू 5 ऑल्सो फोर टाइम्स, सो इट इज 3/5 रेज्ड पावर 4. ओके, नाउ द सेकेंड वन एक्सप्रेस एज अ रैशनल नंबर मीन्स इसको सिंप्लीफाई करो. जैसे डी पार्ट है 2/10 होल पावर 5 है, हम इसको यहाँ पे भी कट कर सकते हैं, यानी 1/5 की पावर 5. देन यू कैन ओपन इट, यू कैन राइट द आंसर. द थर्ड वन एक्सप्रेस इन द एक्सपोनेंशियल नोटेशन, लाइक बी पार्ट -2/13 -2/13 हाउ मेनी टाइम्स, 1, 2, 3, 4, 5. सो -2/13 रेज टू पावर 5. ओके, ऐसे आप फोर्थ क्वेश्चन ट्राई कर सकते हैं. नाउ यू कैन सिंप्लीफाई दिस क्वेश्चन. नाउ वी आर कमिंग टू लॉ ऑफ एक्सपोनेंट्स. लॉ ऑफ एक्सपोनेंट्स, कुछ लॉज हैं जो हमें अप्लाई करने हैं जब भी हम सिंप्लीफाई करेंगे क्वेश्चंस को. सो सी हाउ टू डू इट. इफ ए इज एनी रैशनल नंबर एंड एम एंड एन आर एनी टू पॉजिटिव इंटीजर. सपोज ए एक नंबर है, ए की पावर एम और ए की पावर एन, यानी सेम बेस मल्टीप्लाई हो रहे हैं बट उनकी पावर डिफरेंट है. तो हम क्या करेंगे, सेम बेस ए की पावर एम प्लस एन, तो जो पावर बनेगा वो उन दोनों की सम. ओके, जैसे आप देखो एग्जांपल 2^3 इंटू 2^5. 2^3 का मतलब क्या है, 2, 3 टाइम्स, एंड 2^5 का मतलब क्या है, 2, 5 टाइम्स, एंड टोटल 2 कितनी बार आ जाएगा, 8 टाइम्स. सो इट इज 2^8, सो इट बिकम्स 2^3+5. तो जब सेम बेस होगा, मल्टीप्लाई होगा साइन बीच में उनके, तो उनकी पावर को हमने क्या कर देना है, ऐड. ओके, आप यहाँ पे देख सकते हैं -3/7 होल पावर 3 -3/7 होल पावर 3, यानी -3/7 3 टाइम्स, -3/7 3 टाइम्स, 3+3 कितना बन गया, 6 टाइम्स. सो दैट्स व्हाई पावर हमेशा ऐड करेंगे जब उनके बीच में मल्टीप्लाई साइन होगा. नाउ लॉ 2, ए रेस पार एम होल पावर एन इक्वल्स टू ए रेस पार एम इंटू एन. अब अगर कोई बेस के साथ टू पावर्स हैं अलग अलग, तो पावर्स क्या हो जाएंगी, मल्टीप्लाई. जैसे यहाँ पे 3^3 होल पावर 2, तो इट बिकम्स 3^6. वाई, देखो 3^3 होल पावर 2, यानी 3^3 टू टाइम्स आ जाएगा, तो सेम पावर ऐड हो जाएगी 3^6. इसीलिए अगर दो पावर होंगी तो आपने क्या करना है, उन दोनों को मल्टीप्लाई. लुक एट द बी पार्ट, 5/2 होल पावर 3 होल पावर 2, तो ये क्या बन जाएगा, 5/2 होल पावर 6, यानी 3 इंटू 2. ओके, दिस इज क्लियर टू यू. नाउ लॉ 3, ए रेस पार एम डिवाइड बाय ए रेस पार एन, दैट इज ए रेस पार एम माइनस एन. अगर सेम बेस डिवाइड होंगे, उनके बीच में डिवीजन साइन है, तो पावर क्या हो जाएगी, सब्ट्रैक्ट. ओके, उसको ऊपर हम कब लिखेंगे, एज अ न्यूमरेटर कब लिखेंगे, जब एम इज मोर देन एन. ओके, सपोज 2^3 और नीचे क्या है, 2^2, सो आंसर इज 2^3 - 2 2^1. अब अगर 2^2 ऊपर है और 2^3 नीचे है, देन यू कैन राइट, देन यू कैन डू सब्ट्रैक्शन इन द डिनोमिनेटर, तो ये आंसर आएगा 1/2. ओके, इफ m इज लेस देन n, देन वी कैन राइट 1/a की पावर n-m. ओके, मतलब आपको ये याद रखना है कि आपने करना सब्ट्रैक्शन है. अगर पावर न्यूमरेटर की बिगर है तो उसको एज अ न्यूमरेटर लिख देंगे, और अगर पावर डिनोमिनेटर में बिगर है तो उसको आप डिनोमिनेटर में लिख देंगे. आई होप दिस इज क्लियर टू यू. नाउ यू कैन सी द एग्जांपल्स, इट वुड बी मोर क्लियर, लाइक 2^6 डिवाइड बाय 2^2, तो ये क्या बन जाएगा,
आप इसको ओपन करेंगे 2 की पावर 6 और नीचे 2 की पावर 2, 2 कैंसिल हो जाएंगे तो 2 की पावर 4, 6 माइनस 2 दैट इज 2 रेज पावर 4। ऐसे इसमें करेंगे -8/9 होल पावर 4 डिवाइडेड बाय -8/9 होल पावर 1। जब हम इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो आपके पास क्या आएगा, -8/9 होल पावर 3 यानी पावर 4 माइनस 1। अब यहाँ पे सी पार्ट में 3 रेज पावर 2 डिवाइड बाय 3 रेज पावर 5 है, तो यानी 3 रेज पावर 2 ऊपर और 3 रेज पावर 5 नीचे आएगा। आपने क्या किया, 2 कैंसिल कर दिए, हमारे पास क्या बचेगा, 3 रेज पावर 3 और वी कैन राइट 1/3 पावर 5 माइनस 2 दैट इज 1/3 रेज पावर 3। ओके, नाउ हियर -7/9 होल पावर 4 डिवाइड बाय -7/9 होल पावर 5, तो सेम ऐसे होगा। और अब डिवीजन है, सेम बेस है, तो 5 माइनस 4 यानी 1/-7/9 होल पावर 1, क्योंकि डिनोमिनेटर में पावर बिगर है इसीलिए हम उसको नीचे लेके चल रहे हैं, राइट। नाउ लॉ 4, am into bm, a into b होल पावर m। अब अगर दो डिफरेंट बेस है लेकिन उनकी पावर सेम है और उनमें मल्टीप्लाई का साइन है, तो उनको हम प्रोडक्ट करके कॉमन पावर ले सकते हैं। लुक एट हियर, लाइक 5 रेज पावर 3 into 7 रेज पावर 3, सो हाउ आई कैन राइट 5 into 7 होल पावर 3। देखो उन्होंने सॉल्व किया है, 5 into 5 into 5, 7 into 7 into 7, फिर क्या किया, 5 into 7 5 into 7 5 into 7 यानी 5 into 7 होल पावर 3। ओके, सिमिलरली ओवर हियर बी पार्ट, -9/5 होल पावर -5 -5/3 होल पावर -5। ओके, तो हम क्या करेंगे, -9/5 into -5/3 को कंबाइन कर देंगे एंड होल पावर -5 ले लेंगे। अगर कुछ कैंसिल होता है तो हम कैंसिल कर देंगे, 5 से 5 9 से 3, तो व्हाट इज लेफ्ट, -, बन गया प्लस, सो +3 होल पावर -5, राइट। नाउ सम एग्जांपल्स बेस्ड ऑन दीज लॉ, सो लेट अस सी एग्जांपल 1, सिंप्लीफाई -3/4 होल पावर 3 इनटू -3/4 होल पावर 2, बेस सेम है, मल्टीप्लाई है, what to do, power add, so -3/4 3+2 यानी -3/4 रेज पावर 5। और इसको हम सिंप्लीफाई कर लेंगे कैसे, -3 5 times 4 5 times नीचे आएगा। अगर कुछ कैंसिलेशन है, कैंसिलेशन नहीं है, जस्ट मल्टीप्लाई न्यूमरेटर्स एंड मल्टीप्लाई डिनोमिनेटर्स, राइट। नाउ एग्जाम्पल 2, सिंप्लीफाई 9 रेज पावर 3 होल पावर 2। अब दो पावर्स हैं तो ये दो पावर्स क्या हो जाएंगी, मल्टीप्लाई, यानी 9 रेज पावर 3 into 2 9 रेज पावर 6। ऐसे बी पार्ट है, a रेज पावर p होल पावर 5, तो ये क्या बन जाएगा, a रेज पावर 5 p, राइट। नाउ सी पार्ट, -11/4 होल पावर 6 डिवाइड बाय -11/4 होल पावर 8, तो 6 माइनस 8 कर देंगे, या फिर नीचे लिख देंगे इसको 8 माइनस 6, क्योंकि नीचे जो है डिनोमिनेटर की पावर बिगर है, तो 1/-11/4 होल पावर 8 माइनस 6 यानी 1/-11/4 होल पावर 2। इसको सिंप्लीफाई करेंगे, इट बिकम्स 121/16, 16 चला जाएगा ऊपर एंड 121 इज एज अ डिनोमिनेटर, सो 16/121। ओके, आई होप दीज आर क्लियर टू यू। सो एक्सरसाइज 12.2 बेस्ड ऑन सच टाइप ऑफ क्वेश्चन, लाइक फर्स्ट क्वेश्चन डी पार्ट, -2/3 into -2/2, तो ये क्या बनेगा, -2/3
3 प्लस 2 माइनस 2 रेज पावर 5, और इसे आप सिंप्लीफाई कर देंगे, ओके, माइनस 32, राइट। नाउ द फोर्थ क्वेश्चन, सिंप्लीफाई एंड राइट इन द एक्सपोनेंशियल फॉर्म, लाइक हियर माइनस 3 बाय 11, मल्टीप्लाई है, बेस सेम है, तो पावर ऐड, 3 प्लस 8, 11, ओके। यहाँ पे ई पार्ट है माइनस 6 की पावर 3 अपॉन माइनस 6 की पावर 9, डिवीजन है तो पावर सब्ट्रैक्ट, सो माइनस यू कैन राइट 1 अपॉन माइनस 6 की पावर 9 माइनस 3, यानी 1 अपॉन माइनस 6 की पावर 6, ओके। सिमिलरली यू कैन ट्राई रिमेनिंग पार्ट्स। नाउ द थर्ड वन, लाइक हियर ई पार्ट 1 बाय 3 होल पावर 4 डिवाइड बाय 1 बाय 6 होल पावर 3, तो आप सिंप्लीफाई कर देंगे इसे। ऐसे ही फोर्थ क्वेश्चन है, सो यू कैन सॉल्व दीज क्वेश्चन ऑन योर ओन। नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट जीरो एक्सपोनेंट। जीरो एक्सपोनेंट का मतलब क्या है? अगर पावर में जीरो आ जाए देन व्हाट टू डू। लेट अस एग्जामिन द फॉलोइंग सिंप्लीफिकेशन। ए पार्ट 3 रेस पावर 4 डिवाइड बाय 3 रेस पावर 4, यानी 3 4 times 3 4 times, दैट इज 1। तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं अकॉर्डिंग टू लॉ, 3 रेस पावर 4 माइनस 4, यानी 3 रेस पावर 0। ऐसे अगर आप माइनस 7 रेस पावर 10 डिवाइड बाय माइनस 7 रेस पावर 10 है, तो ये क्या आएगा? माइनस 7 रेस पावर 10 माइनस 10, यानी माइनस 7 रेस पावर 0। और अगर इसको हम सिंप्लीफाई करें, माइनस 7 रेस पावर 10 डिवाइडेड बाय माइनस 7 रेस पावर 10, इट इज़ 1 ओनली। अगर हम सेम नंबर को डिवाइड करते हैं, आंसर इज ऑलवेज 1। तो यहाँ से क्या कंक्लूजन निकला है हमारे पास, कि कोई भी नंबर होगा अगर उसकी पावर 0 होगी, दैट वुड बी इक्वल टू 1। सो इफ ए इज एनी रेशनल नंबर, देन ए रेस पावर 0 इज ऑलवेज 1। नाउ द इंटीजर 1 एज एक्सपोनेंट, ऑब्जर्व दीज डिवीजन, लाइक माइनस 2 रेस पावर 3 डिवाइड बाय माइनस 2 रेस पावर 4। तो इसमें हम लॉ लगा सकते हैं, डिवीजन लॉ, माइनस 2 रेस पावर 3 माइनस 4, दैट इज माइनस 2 रेस पावर माइनस 1, और वी कैन राइट लाइक दिस। अभी आप नेगेटिव के बारे में पढ़ेंगे, नेगेटिव पावर के बारे में। सिमिलरली लाइक बी पार्ट ओवर हियर, माइनस 5 बाय 2 होल पावर 3 डिवाइड बाय माइनस 5 बाय 2 होल पावर 4, तो उसको हम सिंप्लीफाई कैसे करेंगे? ऊपर माइनस 5 बाय 2 3 टाइम्स, नीचे भी माइनस 5 बाय 2 4 टाइम्स, तो आपके पास क्या आ जाएगा? 1 अपॉन माइनस 5 बाय 2, तो आपके पास क्या आ जाएगा? 1 अपॉन माइनस 5 बाय 2, तो हम इसको लिख देंगे माइनस 2 बाय 5, ओके। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, माइनस 5 बाय 2 रेस पावर माइनस 1। आप देखो फिर नेगेटिव पावर आ गई, तो नेगेटिव को हम पॉजिटिव बना सकते हैं अगर हम उसका रेसिप्रोकल कर दें, यानी आई कैन राइट माइनस 2 बाय 5, तो पावर क्या बन जाएगी? 1, ओके। सो इन दीज एग्जांपल वी फाइंड दैट माइनस 2 की पावर माइनस 1 आई थी, जिसको हम माइनस 1 बाय 2 लिख सकते हैं, विच इज़ द रेसिप्रोकल ऑफ माइनस 2। और ऐसे ही इसकी पावर माइनस 1 आई थी, तो हमने माइनस 2 बाय 5 लिख दिया, विच इज़ द रेसिप्रोकल ऑफ माइनस 5 बाय 2 व्हेन पावर इज माइनस 1। सो दिस फ्रॉम दीज एग्जांपल वी कैन कंक्लूड, इफ ए इज एनी नॉन जीरो रेशनल नंबर, देन ए रेस पावर माइनस 1 डिनोट्स द रेसिप्रोकल ऑफ ए एंड रेड एज ए रेस टू पावर माइनस 1। यानी अगर हमारे पास किसी की पावर नेगेटिव आती है, जैसे माइनस 1 है, तो आई कैन राइट 1 बाय 2, ओके। सपोज 2 बाय 3 की पावर माइनस 1 है, देन आई कैन टेक द रेसिप्रोकल ऑफ द बेस, दैट इज 3 बाय 2, ओके। जब आप क्वेश्चन करेंगे इट वुड बी मोर क्लियर। नाउ एग्जाम्पल, एग्जाम्पल 1, सिंप्लीफाई 3 बाय 4 होल पावर 4 इंटू 3 बाय 4 होल पावर 3 डिवाइड बाय 3 बाय 4 होल पावर 7। तो आपने क्या करना है? पहले यू कैन सॉल्व दिस ब्रैकेट, बेस सेम है, तो आपके पास क्या आ जाएगा? 3 बाय 4, 4 प्लस 3, पावर ऐड हो जाएंगी,
and this one as it is. Now base is same and division sign is between them. So what we can write? Power minus. So iski power 7 hai, iski power bhi 7 hai. 7 minus 7, 3 raised power 4 power 0. So that is 1. Because kisi bhi number ki power 0 hogi, that would be 1. Now example 2, express a rational number like a minus 5 raised power minus 1. तो ये क्या आएगा आपके पास 1 अपॉन माइनस 5 और यू कैन राइट माइनस 1 बाय 5. ऐसे ही माइनस 8 बाय 3 की पावर माइनस 1 है, पॉजिटिव बना देंगे, रेसिप्रोकल ले लेंगे इसका, दैट इज माइनस 3 बाय 8. नाउ एग्जांपल 3 सिंप्लीफाई, 3 रेज पावर माइनस 1 डिवाइड बाय 10 रेज पावर माइनस 1 इनटू माइनस 10 बाय 3 रेस पावर माइनस 1. तो हम क्या करेंगे, पहले नेगेटिव पावर जो है माइनस 1 है इनसे रेसिप्रोकल ले लेंगे. 3 की पावर माइनस 1 है 1 बाय 3 डिवाइड बाय 1 बाय 10 इनटू, और यू कैन लीव इट लाइक दिस, अभी आप इसको ऐसे ही छोड़ दो, बाद में चेंज कर सकते हैं या अभी चेंज कर सकते हैं, माइनस 3 बाय 10 इसका भी रेसिप्रोकल. ओके अब पहले इस ब्रैकेट को सॉल्व करो, 1 बाय 3 डिवाइड बाय 1 बाय 10, सो 1 बाय 3 इंटू 10, यानी ये क्या आ जाएगा आपके पास 10 बाय 3, सो 10 बाय 3 इंटू 3 बाय माइनस 10, तो सॉल्व कर लेंगे तो आंसर इज माइनस 1. ओके आई होप दिस इज क्लियर टू यू. नाउ कॉन्सेप्ट हाईलाइट, If A is any number, then A into A into A m times. So what we can write? A raised power m, where A is the base and m is the exponent or index or power. Let A and B be any non-zero number and let m and n be any natural number, then what are the laws? A raised power m into A raised power n is A raised power m plus n. B पार्ट में a रेस पार m माइनस n अगर उनके बीच में डिवीजन साइन होगा. देन C पार्ट में अगर दो पावर है एक बेस की तो पावर क्या हो जाएंगी, मल्टीप्लाई a रेस पार m इंटू n. एंड D पार्ट इफ टू डिफरेंट बेस साइन प्रोडक्ट है और पावर सेम है, देन हाउ वी कैन राइट a रेस पार m b रेस पार m इक्वल्स टू ए बी होल पावर m. Now come to the exercise 12.3. First question, find the value like C part whole power 0. तो ये क्या बन जाएगा 1. D part में 1 raised power 0 plus 2 raised power 0 plus 3 raised power 0. So 1 plus 1 plus 1 answer is 3. Okay. Second question, express as a rational number like C part minus 4 by 11 whole power minus 1. तो क्या लिख देंगे माइनस 11 बाय 4. ऐसे यहाँ पे डी पार्ट में माइनस 13 बाय 7. आपने सिंपली बेस का रेसिप्रोकल करना है. ओके एंड थर्ड क्वेश्चन लाइक हियर, फिफ्थ क्वेश्चन, माइनस 5 रेस पार 3 डिवाइड बाय 5 रेस पार 3. तो आप कैसे लिख सकते हैं इसको, यू कैन राइट माइनस 1 की पावर 3 5 की पावर 3 अपॉन 5 की पावर 3 कैंसिल, सो माइनस 1 की पावर 3 यानी माइनस 1. ऐसे ई पार्ट है माइनस 8 बाय 5 12 इंटू 0 पावर मल्टीप्लाई 0 बन जाएगा, माइनस 8 की पावर 5 होल पावर 0 बन गया, दैट इज 1. सो ऐसे वी कैन ट्राई रिमेनिंग पार्ट्स. नाउ नेगेटिव इंटीजर्स एज एक्सपोनेंट्स, we have learned that the reciprocal of 3 is 3 raised power minus 1, yani 1 by 3 hota hai, to usko hum likh sakte hai 3 raised power minus 1. Similarly reciprocal of 3 raised power 3 isko hum kaise likh sakte hai, 1 by 3 raised power 3, which can be written as 3 raised power minus 3 and it is read as raised to the power minus 3. So we write the reciprocal of minus 5 raised power 4, उसको हम कैसे लिखेंगे, माइनस 5 रेस पार माइनस 4.
ओके सो एग्जाम्पल द रेसिप्रोकल ऑफ 9/10 होल पावर 5, इसका रेसिप्रोकल क्या बन जाएगा, 9/10 होल पावर माइनस 5। रेसिप्रोकल ऑफ -4/5 की पावर 20 है, तो हम क्या करेंगे, -4/5 रेस पावर -20। वट वी आर डूइंग, हम सिर्फ पावर का साइन चेंज कर रहे हैं। सो वी कंक्लूड दैट इफ ए इज एनी नॉन जीरो रेशनल नंबर एंड एम इज एनी पॉजिटिव इंटीजर, देन द रेसिप्रोकल ऑफ ए बाय एम इज रिटन एज ए रेस पावर माइनस एम, यानी ए रेस टू द पावर माइनस एम। ओके सो हम क्या कर रहे हैं, हम पावर का साइन चेंज कर रहे हैं। सी एग्जाम्पल 1, राइट इन एक्सपोनेंशियल नोटेशन विद पॉजिटिव पावर। अब हमें क्वेश्चन में नेगेटिव पावर गिवन है और हमें क्या करना है, आंसर जो देना है वो पॉजिटिव पावर में देना है। तो हम क्या करेंगे, 5/7 होल पावर माइनस 5 है, पावर का साइन चेंज करने के लिए हम बेस को उल्टा कर देंगे, तो ये क्या बन जाएगा, 7/5 होल पावर 5। ओके ऐसे ही -8/9 होल पावर -3 है, तो हम क्या करेंगे, बेस को उल्टा कर देंगे, -9/8 होल पावर 3। क्योंकि देखो लिखा है -3 है, उसको +3 बनाया, यानी बेस को नीचे ले गए, रेसिप्रोकल ले लिया। ओके तो अब हम इसको लिख सकते हैं 9^3 / -8^3 विच इज 9/-8^3। सो इफ p बाई क्यू इज एनी नॉन जीरो रेशनल नंबर एंड m इज एनी पॉजिटिव इंटीजर, देन p बाई क्यू होल पावर माइनस m, इट बिकम्स q बाई p होल पावर m। हमने सिर्फ क्या करना है, इसका उल्टा कर देना है, तो पावर का साइन चेंज हो जाएगा। टू एक्सप्रेस द लार्ज नंबर्स इन द स्टैंडर्ड फॉर्म, व्हेन वी कम अक्रॉस वेरी लार्ज नंबर्स समटाइम्स इट्स वेरी डिफिकल्ट टू राइटिंग, सो बट दीज कैन बी कन्वीनियंटली रिटन यूजिंग द एक्सपोनेंशियल नोटेशन। हम क्या कर सकते हैं, उसको ईजिली एक्सपोनेंशियल फॉर्म में चेंज कर सकते हैं। सो साइंटिस्ट फाइंड इट कन्वीनियंट टू राइट नंबर्स इन अ फॉर्म कॉल्ड द स्टैंडर्ड फॉर्म इन विच एनी नंबर इज रिटन एज के इंटू 10^ एन, और जो के है वो क्या होना चाहिए, वो 1 और 10 के बीच में, या फिर 1 के इक्वल हो या 1 से बिगर, और ऐसे ही 10 से लेस हो या 10 के इक्वल, एंड एन इज एनी इंटीजर, और 10 की पावर कुछ भी हो सकती है। So let us see some question, it would be clear to you. Now example 1, express a number in the standard form like 8, 3.5. 3.5 jo hai, it is lying between 1 and 10. It's okay. Ab hume 10 ki power kuch likhna hai, to 3.5 into 1, aur 10 ki power ko hum kya likh sakte hai, 0. So this is the standard form. Like b part 35 hai, 35 is not less than 10. अब हम क्या करेंगे, इसे हम बनाएंगे लेस देन 10 एंड मोर देन 1, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें डेसिमल पुट करना पड़ेगा। अब 35 में हम डेसिमल अगर 3 से पहले लगाते हैं तो इट इज़ लेस देन 1, बट हमें मोर देन 1 बनाना है, सो दिस इज़ रॉन्ग। हमें डेसिमल कहाँ लगाना है, 3 और 5 के बीच में, तो 3 और 5 के बीच में डेसिमल लगाने के लिए हमें नीचे क्या चाहिए, 1 0, यानी 10 चाहिए। तो जिस नंबर से हम डिवाइड करते हैं उस नंबर से हमने मल्टीप्लाई भी कर दिया, दिस इज़ अ रूल। ओके तो ये बन जाएगा हमारा 3.5 और इंटू 10 की पावर 1, यानी किसी भी नंबर में आपने डेसिमल पुट करना है देन यू नीड 10, 100, 1000 एज द डिनोमिनेटर, और अगर वहाँ पे नहीं है तो आपको खुद लाना पड़ेगा, जिससे आप डिवाइड करेंगे उससे ही आप मल्टीप्लाई कर देंगे। सी द नेक्स्ट वन, जैसे 350 है हमारे पास, 350 में क्या आ गया, यू कैन राइट 35 into 10। अब 10 तो आ गया बट यहाँ पे दिस इज मोर देन 10, तो इसको स्मॉलर बनाना है तो हमें नीचे 10 लेना पड़ेगा, तो हम एक 10 और ऊपर लेंगे,
तो ये बन जाएगा 3.5 इंटू 10 की पावर 2। सिमिलरली 3500 है, 3500 जो है इट इज नॉट लेस देन 10, तो हम इसे लिख देंगे 35 इंटू 10 की पावर 2। अब हमें 3.5 बनाना है इंटू 10 एंड अपॉन 10, तो ये बन गया 3.5 इंटू 10 की पावर 3। ये पावर ऐड हो जाएंगी आपस में, 2 + 1, राइट। सिमिलरली ई पार्ट, इसमें कितनी जीरो है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ओके 8 जीरो है, तो इसे हम कैसे लिखेंगे, 35 इंटू 10 रेज पावर 8। अब 35 को फिर हम चेंज करेंगे 3.5 में, तो हमें एक 10 चाहिए नीचे और एक 10 हम लिख देंगे ऊपर, तो ये आ जाएगा 3.5 इंटू 10 रेज पावर 9। आई होप दिस इज क्लियर टू यू। नाउ एग्जाम्पल 2, राइट 27.16 इंटू 10 रेज पावर 9 इन यूजुअल फॉर्म, यानी सिंपल नंबर्स में लिखना है, तो हम क्या करेंगे, डेसिमल हटा देंगे, नीचे आ जाएगा आपके पास 100 और 10 रेज पावर 9 एज इट इज। अब इनको सिंप्लीफाई कर देंगे, यहाँ पे 2 जीरो है, यहाँ पे 9 जीरो है ऊपर, तो 9 माइनस 2, 10 रेज पावर 7, सो दिस इज आवर यूजुअल फॉर्म। सो सिमिलरली 12.4, बेस्ड ऑन सच टाइप ऑफ क्वेश्चन यू कैन ट्राई दीज वन। नाउ वी आर कमिंग टू एमसीक्यू, चेक द करेक्ट ऑप्शन इन ईच ऑफ द फॉलोइंग, लाइक द फर्स्ट वन, -1/2 होल पावर -6, तो इसको हम क्या कर देंगे, पावर को पॉजिटिव बनाने के लिए -2 रेज पावर 6, रेसिप्रोकल ले लेंगे बेस का, तो ये क्या आ जाएगा आपके पास 64, राइट। सो आंसर इज बी, ओके। नाउ द सेकेंड इज 5/6 होल पावर 0, अब किसी नंबर की पावर 0 होगी तो आंसर इज 1 ऑलवेज। द थर्ड वन 3/4 होल पावर -1, -1/4 होल पावर -1 एंड पूरे की पावर -1, तो पहले आप इसे सिंप्लीफाई करो, इट बिकम्स 4/3 -4, ओके। देन वी कैन टेक द एलसीएम 3, सो 3 - 12 यानी -8/3 की पावर -1, तो पॉजिटिव बना देंगे इसे, -3/8 इज द आंसर, सो बी। नाउ सिमिलरली फोर्थ क्वेश्चन, -1/2 होल पावर 2, फिर -2 पावर है, फिर -1 पावर है, तो जितनी मर्जी पावर्स हो सबको मल्टीप्लाई कर दो, 2 × -2 × -1, ये क्या बन जाएगा 4, सो -1/2 की पावर 4, दैट इज व्हाट, पॉजिटिव आ जाएगा 1/16, सो ए। सिमिलरली फिफ्थ क्वेश्चन, -3/2 होल पावर -1, दैट इज -2/3, आपने रेसिप्रोकल कर देना है बेस का। नाउ द सिक्स्थ क्वेश्चन, 3/2 -2/2 इंटू 2/3 होल पावर -3, तो 9 - 4 इंटू, इसको भी हम चेंज कर दें पॉजिटिव पावर में, तो 9 - 4 इज 5 इंटू, ये आएगा आपका 27/8, तो 135/8 डी पार्ट। ऐसे सेवेंथ क्वेश्चन है, सेवेंथ यू कैन गो थ्रू दिस क्वेश्चन, यू कैन ट्राई दिस वन। द एट्थ वन, नाउ -1/5 होल पावर 3 डिवाइड बाय -1/5 होल पावर 8, सेम बेस है, डिवीजन है, तो पावर हो जाएंगी माइनस, तो -1/5 होल पावर -5, यानी हम बना देंगे इसको पॉजिटिव पावर को, तो -5 की पावर 5, सो आंसर इज सी, राइट। नाउ नाइन्थ वन, 6 - -1 -8 - -1 यानी 1/6 -1/8 होल पावर -1, इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे बाय टेकिंग एलसीएम, देन यू कैन गेट द आंसर। नाउ द टेंथ वन,
5 raised power minus 1 into 3 raised power minus 1 whole power minus 1. So 1 by 5 into 1 by 3 whole power minus 1. यानी 1 by 15 की whole power minus 1. तो ये बन जाएगा 15, right? ऐसे 11th question है, 1 by 2 whole power minus 2 plus 1 by 3 whole power minus 2 plus 1 by 4 whole power minus 2. तो first term बनेगी 2 raised power 2, reciprocal ले लेंगे base का, plus 3 raised power 2 plus 4 raised power 2, यानी 4 plus 9 plus 16, तो ये क्या आएगा आपके पास 29. ऐसे 12th question करेंगे, ब्रैकेट में 6 की पावर माइनस 1 प्लस 3 बाय 2 की पावर माइनस 1 होल पावर माइनस 1, तो 1 बाय 6 प्लस 2 बाय 3 होल पावर माइनस 1. इसे सिंप्लीफाई कर देंगे और फिर इसका रेसिप्रोकल. नाउ 13th क्वेश्चन, एनालाइज एरर. सना वो सॉल्विंग अ प्रॉब्लम एज शोन बिलो. एक प्रॉब्लम गिवन थी, एक चाइल्ड इसको सॉल्व कर रहा था. उस बच्चे ने क्या किया, 4 raise power minus 3 into 3 raise power minus 2 as it is, ठीक है, और नीचे 12 को ब्रेक कर दिया 4 raise power minus 4 into 3 raise power minus 4, ये भी ठीक है. अब मिस्टेक कहाँ पर है, मिस्टेक ये है, आपके पास क्या था, 4 raise power minus 3 upon 4 raise power minus 4, तो minus 3 plus 4 बन जाएगा ऊपर और नीचे आएगा 3 रेस पर माइनस 2, नीचे 3 रेस पर माइनस 4 है तो माइनस 2, ये प्लस 4, तो ये आना चाहिए 4 रेस पर 1 इंटू 3 रेस पर 2, ओके, बट शी हैज टेकन 4 बाय 3, दिस इज रॉन्ग. ओके, सो यू कैन गो थ्रू दिस चैप्टर, आई होप दिस इज क्लियर टू यू, वेरी इजी एंड इंटरेस्टिंग. सो एनी प्रॉब्लम देन वी कैन डिस्कस इट लेटर ऑन. So thank you for watching this video. Stay connected with us till the next video. Have a nice day. Take care.